सौरभ भाई स्टार्ट किया जाए ब्लॉग फिर। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग ब्लॉग। चलते हैं जू के अंदर और हम लोग इधर से जू के अंदर चलेंगे। इधर से अब हम लोग जाके जहाँ भी जो होगा उस हिसाब से हम लोग जाएंगे। देखते हैं कि क्या क्या रास्ते में हमको पहले मिलता है। ठीक है सौरभ भाई इधर चला जाए फिर। चलो ठीक है स्टार्ट करते हैं जर्नी हम लोग अब जू की। अरे भाई छोटी सी क्यूट सी एकदम। तुम्हें बहुत पता है माल, तुम ही तो नहीं हो